आज मिलते हैं गोवो किलर से जेब्रोनिक्स 9102 प्रो। साउंड टेस्ट देखना और बताना कैसा लगा। वॉल्यूम इसकी देख सकते हो 24 है वॉल्यूम, और दोनों चीज़ सेम है। बेस भी 0 है और ये ट्रिबल भी 0 है। हेडफोन का यूज़ करना। अगर गाइस आपको भी साउंड टेस्ट पसंद आया तो कमेंट कर देना। इस साउंड बार को सेल करना है मुझे।